तो दोस्तों, हमारी इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम एक एलईडी टीवी को रिपेयर करेंगे, जिसका कस्टमर ने बताया है कि इसका फाल्ट साउंड नहीं आ रहा है, इसमें चलते चलते बंद हो गया है। तो चलिए आपको इसको टेस्ट करके बताते हैं। तो इसे हम चालू कर लेते हैं। तो हमारी स्क्रीन पर लाइट आ चुका है और अब इसमें वीडियो लगाते हैं। देख सकते हैं आप, वीडियो आ चुका है बट इसमें साउंड नहीं आ रहा है। आप देख सकते हैं लाइट लग चुका है और हमारे दोनों ही चैनल में साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों, चलिए इसको डिस्प्ले को भी ओपन कर लेते हैं। चलिए हमारा डिस्प्ले ओपन हो चुका है। तो इसके मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं और इसके हम साउंड आईसी को टेस्ट करेंगे, क्योंकि इसमें साउंड प्रॉब्लम है। तो एक बार आपको फिर से चेक करके बताते हैं, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो इसे ऑन कर लेते हैं। हमारा डिस्प्ले ऑन हो चुका है और इसमें ऑडियो रीड लगाते हैं। तो हमारा चित्र आ चुका है, लेकिन साउंड नहीं आ रहा और दोनों साउंड का वायर लगा हुआ है। तो चलिए इसे अब रिपेयर करते हैं। तो रिपेयर करने के लिए हमको पहले मदरबोर्ड को बाहर निकालना होगा, डिस्प्ले से डिस्कनेक्ट करके। तो हमारा इस मदरबोर्ड में पावर आ चुका है और इसे ऑन कर लेते हैं। उसके बाद इसके साउंड सेक्शन का रिपेयर करेंगे। तो हमारा मदरबोर्ड ऑन हो चुका है और आपको चेक करके बताते हैं कि इसके स्पीकर के वायर को, ये है इसका साउंड आईसी और इसमें हम सप्लाई चेक करते हैं कि इसमें आ रहा है या नहीं। तो चलिए इसके सप्लाई को चेक करते हैं। यह रहा हमारा ग्राउंड पर रख लेते हैं और ये रहा हमारा, यहाँ ऊपर किसी भी कैपेसिटर में 5 वोल्ट आएगा। हमारा 5 वोल्ट सप्लाई आ रहा है, बट हमारा आईसी को चेक करते हैं कि हमारा आईसी सही है या खराब है। इसके लिए दोस्तों, आपको इस आईसी के उस प्रिंट को देखना हो जिस पर ऑडियो इनपुट होगा। तो चलिए हम चेक करते हैं कि हमारे किस आईसी पर
आईसी के पिन पर ऑडियो आउट इन कर रहा है। तो दोस्तों हम इस ऑडियो आईसी के उस पिन को टेस्ट करेंगे जिसमें ऑडियो इन होगा, और जिसमें ऑडियो इन होगा वह क्रिकेट जैसे कुछ भी साउंड करेगा। तो चलिए इसे चेक करते हैं कि हमारे इस ऑडियो पिन पर किसमें ऑडियो इन होगा। तो दोस्तों ये रहा हमारा पहला, इसमें नहीं है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा। दोस्तों हमारे इस छठे पिन पर ऑडियो एक चैनल का इन होगा, सातवां, आठवां, तो दोस्तों हमारे छठे और 14वें पिन पर ऑडियो इन होगा। तो चलिए दोस्तों इस फॉल्ट का सलूशन आपको बताते हैं। तो दोस्तों हमारा ऑडियो आईसी चालू है, बट हमारा मेन आईसी है जो साउंड सेक्शन का, वो प्रिंट ख़राब हो चुका है। तो इसका सलूशन ये है कि हमें वहाँ से जहाँ ऑडियो इन हो रहा है वहाँ से जम्पर लेकर हमको डायरेक्ट इस साउंड वाले इनपुट वाले लीड पर कनेक्ट कर देना है। तो चलिए इसे हम कनेक्ट करते हैं। तो दोस्तों हमें जम्पर करने के लिए 2 कैपेसिटर का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि 1 माइक्रोफेरेड एंड 50 वोल्ट का 2 कैपेसिटर लेंगे, और इसे हम एक 36 नंबर का वायर जोड़ देंगे जम्पर के लिए। इससे पतला भी आप ले सकते हैं। तो चलिए इसे हम आपको बताते हैं कि कहाँ से जम्पर करना है। तो दोस्तों पहले हम इसके लाइन को हर लेते हैं और इस मदरबोर्ड को बाहर कर लेते हैं, और आपको बताते हैं कि कहाँ से जम्पर लेना है। तो दोस्तों हमारे इस छठवें पिन से लेकर एक जम्पर इसमें एक चैनल में, और 14वें पिन से लेकर इस कैपेसिटर के यहाँ से लेकर इसके दूसरे चैनल पर दे देना है। क्योंकि दोस्तों हमारा ये मेन ऐसा है, उसका जो साउंड सेक्शन होता है वो ख़राब हो चुका है, इसलिए हम वहाँ से जम्पर लेकर डायरेक्ट यहाँ पर जोड़ देंगे। तो चलिए इसे जोड़ते हैं। तो दोस्तों हमारे इस कैपेसिटर को पहले यहाँ पर लगा देना है, दोनों कैपेसिटर को। हमारा एक कैपेसिटर लग चुका है, और दूसरा कैपेसिटर को भी इसके दूसरे चैनल साउंड सेक्शन में जोड़ देना है। तो हमारा दोनों चैनल का कैपेसिटर जुड़ चुका है, और इसके वायर को भी अब लगा देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा एक चैनल का ऑडियो पिन जुड़ चुका है, और हम दूसरे चैनल को भी लगा देते हैं। तो दोस्तों इसका यह प्रिंट है जो उसमें ऑडियो लेगा, वह अंदर की तरफ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम एक चैनल को वहाँ से लिए हैं, एक चैनल का यहाँ से, और एक चैनल का हम यहाँ से कनेक्ट कर दिए हैं। अब इसको आपको टेस्ट करके बताते हैं। तो चलिए इससे पहले हम इसकी जगह पर इंस्टॉल करना होगा। तो हम इसके सभी वायर को जोड़ते हैं। तो चलिए इसके हम सप्लाई से कनेक्ट कर देते हैं।
ये रहा इसका पावर सप्लाई एंड इन्वर्टर सेक्शन का, और ये रहा हमारा कीबोर्ड एंड सेंसर का जैक, और ये है इसका साउंड यानी स्पीकर का तार, और ये रहा हमारा डिस्प्ले का, इसे भी हम कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे अब हम स्टार्ट करते हैं। ये रहा हमारा लाइट यहाँ पर आ चुका है, अब इसे हम ऑन करते हैं। दोस्तों हमारे यहाँ डिस्प्ले ऑन हो चुका है, और हम तो दोस्तों हमारा दोनों चैनल में साउंड आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर फुल इसका सॉल्यूशन हो चुका है। तो दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और हमारे वीडियो को शेयर भी करें, ताकि जिस मैकेनिक को ज़रूरत है यह वीडियो मिल सके। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।